राजेश वशिष्ठ की कविता। कुछ तो बोलो कबीर। इस देश के कोने कोने तक गए तुम, अनेक नदियों के किनारे और साधुओं के मठों में जमाई होगी तुमने धूनी। और तुम्हारे साथ हर वक्त मौजूद था तुम्हारा फक्कड़पन और आत्मविश्वास, तुम्हारे धूप से चमकते अनुभवों का पिटारा, तुम्हारी तकली और तुम्हारा सूत। कबीर, तुमने नहीं पढ़े वेद शास्त्र, हदीस और कुरान, लेकिन पढ़ा था तुमने भीड़ में सबसे पीछे खड़े आदमी का मन, जिसके लिए नफरत, हिंसा और आपसी बैर के चलते मुश्किल हो गया होगा इंसान बने रहना। कोई उसे हिंदू कहता था तो कोई मुसलमान, कोई उसे गंडा ताबीज बांधता था तो कोई बाध्य करता था कर्मकांड और अनुष्ठान के लिए, जबकि उसके पास भूख से लड़ने के लिए मामूली हथियार भी नहीं थे। कबीर, किसी भी धर्म के लिए बंद नहीं थी तुम्हारी पाठशाला, क्योंकि वहां तो खंडन किया जाता था ना सभी धर्मों की कुरीतियों का। हृदय पर पत्थर रखकर आते थे सब लोग, कोई लिहाज नहीं, पंडित हो या मौलवी के, किसी के लिए। तुम तो उस ईश्वर को खोज रहे थे जो बसा है सृष्टि के कण कण में, जो भास्वित है हम सबकी आत्मा में, और जिसकी सृष्टि में फर्क नहीं है बादशाह और गरीब का। कबीर, हम आज तक शोध कर रहे हैं तुम्हारी भाषा पर, क्योंकि देश की सभी भाषाएं मिल गई हैं तुम्हारी भाषा में। कभी इसे खिचड़ी कहते हैं तो कभी सधुक्कड़ी। ये है ही इतनी निश्चल। हम आज तक खोज कर रहे हैं कबीर, तुम्हारा धर्म, तुम्हारी जाति, जो समाहित हो गए हैं मानवता के श्रेष्ठतम मूल्यों में। भूल गए हैं उस कहानी को जो बताया करती थी कि फूलों में तब्दील हो गया था तुम्हारा शरीर। तुम्हारा शरीर जिसे न मुसलमान गाड़ सकते थे न हिंदू जला सकते थे कबीर। पर आज बहुत उदास हूं मैं। मेरे देश के लोग इस देश को तोड़ने के लिए हर किसी से पूछ रहे हैं उसका धर्म और जाति। वे जब लेते हैं सांस तो क्यों नहीं पूछते हवा से धर्म और उसकी जाति। पीते हैं जल पर कभी नहीं पूछते आचमन में भरे जल का धर्म या उसकी जाति। मगर बन गए हैं खुद के दुश्मन। कबीर, सच बताना, सच बताना, क्या तुम्हारी खड्डी पर बने कपड़े को पहनने से पहले कोई ब्राह्मण पूछता था तुम्हारी या उस कपड़े की जाति? जीवन का गणित तो हर युग में समझते थे लोग कबीर। जल रहा है मेरा देश, जल रहा है मेरा देश। बाबा, प्रकट हो जाओ उन मुट्ठी भर फूलों से, इस आपदा की घड़ी में प्रकट हो जाओ बाबा। भक्त आप भगवान है जानत ना ही अयान,
शीश नवावे साधु को और बूझी करे अभिमान। धन्यवाद दोस्तों।